प्रश्नावली 7L का 7 नमबर सवा लिखा हैं अंडरूद x स्क्वार प्लस 1 लॉग x स्क्वार प्लस 1 माइनस 2 लॉग x के होल अपान x के पावर 4 dx 2 लॉग x को लिख सकते हैं लॉग x के पावर 2 क्योंकि n लॉग m का फार्मूला होता है लॉग m के पावर n तो 2 log x को लिख दिया log x के पावर 2 तो बेटा फार्मूला बन जाएगा log m माइनस log n का फार्मूला होता है log m अपान n तो हो गया integration अंडरूद x स्क्वार प्लस 1 log x स्क्वार प्लस 1 अपान x स्क्वार के होल अपान x के पावर 4 dx इंट्रीकेशन बेटा अंडरूद x स्क्वार प्लस 1 से x कामन ले लिया तो x कामन हो गया तो बच जाएगा अंडरूद 1 अपान x स्क्वार लॉग 1 अपान x स्क्वार दी एक्स के होल अपान x के पावर 4 integration under root 1 plus 1 upon x square log 1 plus 1 upon x square dx के whole upon x cube क्योंकि यहाँ पर लिखा है x और यहाँ पर लिखा है x के power 4 तो बेटा 1 x से 1 x कट जाएगा तो x cube बच जाएगा माना 1 plus 1 upon x square बराबर t alkaline करेंगे 1 का alkaline करेंगे तो 0 हो जाएगा और 1 upon x square का alkaline करेंगे तो माइनस का 2 upon x cube dx बराबर dt तो 1 upon x cube dx बराब माइनस का dt upon 2 तो माइनस का 1 upon 2 constant है बाहर कर लिया integration हमने माना था 1 plus 1 upon x square बराबर t और लिखा हुआ था under root 1 plus 1 upon x square तो हो गया under root t log और 1 plus 1 upon x square के स्थान पर माना है t log t dt माइनस का 1 upon 2 constant है बाहर है और बेटा highlight rule से log को पहला function और algebraic function को दूसरा function मान लिया और इंटू का फर्मूला लगाया पहला function दूसरे function का समा कलन माइनस पहले function का alkaline इंटू दूसरे function का समा कलन का whole समा कलन माइनस का 1 upon 2 log t under root t का समा कलन करेंगे तो t की power 3 by 2 upon 3 by 2 minus log t का alkaline करेंगे तो 1 upon t इंटू under root t का समा कलन करेंगे तो t की power 3 by 2 upon 3 by 2 d t अब देखेंगे बेटा कि minus का 1 upon 2 और 2 upon 3 सबसे कामा ने constant है बार कर लिया तो पच गया log t t की power 3 by 2 minus integration 1 upon t into t की power 3 by 2 d t 2 से 2 कट जाएगा तो minus का 1 upon 3 log t t की power 3 by 2 minus यहां पर देखेंगे लिखावा 1 upon t into और t की power 3 by 2 तो t का भाग लगाएंगे तो बच जाएगा t की power 1 by 2 जिसको लिख सकते हैं under root t dt minus का 1 upon 3 log t t की power 3 by 2 minus under root t का समा कलिन करेंगे तो t की power 3 by 2 upon 3 by 2 और plus का c जोड दिया minus का 1 upon 3 t की power 3 by 2 दोनों में common है तो t की power 3 by 2 common ले लिया log t minus का ये 3 by 2 लिखाए उपर जाएगा तो 2 by 3 हो जाएगा plus का c minus का 1 upon 3 और t क्या माना था t की इस्तान पर हमने माना था 1 plus 1 upon x square बराबर t तो t की इस्तान पर पुना रख दिया 1 plus 1 upon x square whole power 3 by 2 log t की इस्तान पर 1 plus 1 upon x square minus 2 upon 3 3 plus का c इस प्रकार से बेटा ये सवाल भी complete हो गया और प्रशनावली भी complete हो गई